हाय फ्रेंड्स, मैं शिल्पा अपने चैनल द फ्राई फेस्ट में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बनाने वाली हूँ मीठी पकौड़ी। ये बच्चों को बहुत ही पसंद होती है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होती है। सो गाइस, चलिए रेडी करते हैं मीठी पकौड़ी। तो आइए देख लीजिए मीठी पकौड़ी बनाने के लिए मैंने किन किन चीज़ों को लिया है। यहाँ पर मैंने 2 कटोरी आटा लिया हुआ है और 1 कटोरी चीनी लिया हुआ है। और यहाँ पर 2 से 4 मैंने इलायची का टुकड़ा लिया हुआ है जिसे मैंने छील लिया हुआ है और 1 ग्लास पानी लिया हुआ है। तो चलिए रेडी करते हैं। पहले मैं मिक्सर में चीनी ग्राइंड करने वाली हूँ। चीनी के साथ मैं इलायची को भी अच्छे से पीस लेने वाली हूँ। अच्छे से पीसी रहती है तो फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ज़्यादा हमें आटे को फेंटना नहीं पड़ता है। तो चलिए पहले हम इसे अच्छे से पीस लेते हैं। चीनी को मैंने बारीक पीस लिया हुआ है और इसके साथ हमारी इलायची भी पीस चुकी है। तो हम एक बाउल लेते हैं और बाउल में हम डालते हैं आटे को। यहाँ हाफ केजी आटा है मेरा। ये देखिए 2 कटोरी आटे के साथ मैंने 1 कटोरी चीनी लिया हुआ है। अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो और आप चीनी ले सकते हैं। चीनी की मात्रा आप बढ़ा भी सकते हैं। ये देखिए मैंने आटे को चीनी के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है। आप चाहें तो खड़ी चीनी भी डाल सकते हैं, लेकिन इससे मिलाने में हमें बहुत ही प्रॉब्लम होती है और काफ़ी देर तक फेंटना पड़ता है। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी करके इसे अच्छे से विस्कर की मदद से, या आपके पास विस्कर नहीं है तो आप चम्मच या कुछ भी लेकर आप अच्छे से इसे मिक्स कर दीजिए। बस ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए इसे मैंने बहुत ही अच्छे से इसे मिला लिया हुआ है। ये देखिए सो गाइस, कंसिस्टेंसी देख सकते हैं आप कि इसकी कैसे मैंने रखी हुई है। जैसे आप नॉर्मली पकौड़ी वगैरह बनाते हैं, एकदम ऐसे ही रखना है इसे। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली हुई है, गैस के ऊपर चढ़ा दी है और अब मैं इसमें डालने वाली हूँ ऑयल हमें रिफाइंड यूज़ करना है, सरसों नहीं यूज़ करिएगा इसके लिए। तो ये देखिए मैंने इसे आधे घंटे के लिए अच्छे से रखा हुआ था सेट होने के लिए, और अभी ये सेट हो चुका है। ऑयल भी हमारा गर्म हो चुका है। तो आइए थोड़ा सा डाल के इसे हम चेक कर लेते हैं कि हमारा ऑयल गर्म हुआ है या नहीं। तो ऑयल हमारा गर्म हो गया है। ये देखिए आटा तुरंत ऊपर आ गया है। अब हम थोड़ा थोड़ा करके पकौड़ियाँ बनाएंगे। कोशिश करिए पकौड़ी बनाते समय थोड़ा थोड़ा जगह रखिए। ये देखिए छोटी छोटी पकौड़ियाँ बनाइए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा फूलती हैं। इसे आधे से 1 घंटे के लिए जब टाइम दिया जाता है आटे को, तो उसके बाद ये इसकी पकौड़ियाँ बहुत ज़्यादा अच्छे से फूलती हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं हो तो आप तुरंत ही मीठा सोडा वगैरह कुछ भी मिला के आप तुरंत इस पकौड़ी को बना सकते हैं। ये देखिए पकौड़ी बहुत ही अच्छे से फूली फूली बन गई हैं और इसे स्लो गैस करके अच्छे से पका दीजिए ताकि कुरकुरापन भी आ जाए। वाओ, कलर देखिए बहुत ही अच्छा कलर आता है क्योंकि इसमें चीनी मिक्स रहती है, इस वजह से इसका कलर एकदम गुलाब जामुन वाला कलर आता है। पकौड़ी हमारी बनकर तैयार होने वाली है। ये देखिए आप देख पा रहे होंगे कलर कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है और टेस्ट भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है ये। तो इसे मैंने निकाल लिया है। इसी प्रोसेस से हम अपनी सारी पकौड़ियों को बनाकर रेडी कर लेंगे। तो मैं आपको और भी पकौड़ियाँ छानकर दिखा देती हूँ कि पकौड़ियों को कैसे छानना है। गैस बहुत ज़्यादा तेज़ मत रखिएगा, स्लो फ्लेम में ये बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी बनती है। तो फ्रेंड्स इसे भी हम वैसे ही अच्छे से छान लेंगे।
मीठी पकौड़ी बनकर तैयार हो चुकी है। हम इसे कच्चे आम के अचार के साथ या मीठी चटनी के साथ बनाकर खा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा और एक बार अपने घर में ट्राई कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।